आपका सवाल है, काला कौवा किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है? ए भूटान, बी जापान, सी अमेरिका, डी भारत। यदि आप माँ से प्यार करते हैं तो एक लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मैं देखना चाहती हूँ कितने लोग माँ से प्यार करते हैं। आपका सही जवाब है आंसर ए भूटान।